अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेक हसनानी यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। अच्छा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये कि टिकटॉक में हम कोई भी वीडियो जब सेव करते हैं तो हमारे मोबाइल की गैलरी में आकर रुक जाती है। तो उससे ये होता है कि हमारे मोबाइल की जो गैलरी है उसकी मेमोरी बढ़ती रहती है। तो एक टाइम ऐसा आता है कि मोबाइल की मेमोरी फुल हो जाती है और हमें पता ही नहीं चलता। तो इसी वजह से मैं चाहता हूँ कि मोबाइल में ही वो चीज़ सेव हो, लेकिन ये हो कि उसके लिए जो चीज़ हम चाहते हैं कि वो सेव हो जाए, लेकिन मोबाइल में उसका जो रैम है, जैसे कहते हैं कि डाटा, वो डाटा इधर सेव ना हो। इसका मतलब आमतौर पर आपको समझाना चाहूँ कि टिकटॉक में हम उसको सेव कर लेंगे, फिर जब चाहेंगे जितने सालों बाद हमारी अगर टिकटॉक की आईडी महफूज रहेगी तो हम वो वीडियो देख सकते हैं, हमारे यहाँ से वो कहीं भी नहीं जाएगी। तो उसी वजह से फिर टिकटॉक अपडेट करें और चलते हैं टिकटॉक में और देखते हैं कि ये चीज़ किस तरह से सेव की जाती है। टिकटॉक ओपन करेंगे सबसे पहले। अब देखें हमारे यहाँ टिकटॉक ओपन हो चुका है। अब इनमें से पहले क्या करते थे, कोई वीडियो अगर सेव करनी पड़ती थी तो उंगली से लॉन्ग प्रेस करते थे। अब इधर से ये देखें यहाँ पे सेव वीडियो कर देते थे, या फिर क्या करते थे, इस वीडियो का लिंक उठाकर tiktok.com पे लेके जाते थे, वहाँ से उसको डाउनलोड कर देते थे। यहाँ से ये होता था कि ये चीज़ हमारे मोबाइल में आके सेव हो जाती थी। यही वाली वीडियो अगर यहाँ प्रेस करें तो सेव होना शुरू हो जाएगी। यहाँ से ये देखें, अगर मैं यहाँ से करूँ तो ये खुद कह रहा है कि सेविंग कैंसिल, मैं कैंसिल कर रहा हूँ, भी मुझे नहीं चाहिए। अब मैं चाहता हूँ कि कोई भी वीडियो बनाने का जो मकसद है आज का ये कि आपके साथ वो शेयर करूँ। किस तरह से करेंगे, यहाँ पे ये देखें, ये जो ऑप्शन हमें दिया हुआ है इस पर एक बार मैं क्लिक करूँगा। जो ही इधर क्लिक करूँगा तो इसका जो कलर है तब्दील हो जाएगा। अब ये हमारे मोबाइल में नहीं बल्कि हमारी टिकटॉक आईडी में यही वाली वीडियो सेव हो चुकी है। अब मैं चाहता हूँ कि आपको दिखाऊँ कि कहाँ से लेके आऊँगा इसको। इधर क्लिक करेंगे अपनी प्रोफाइल पे। अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद अब देखें ये कहता है कि फेवरेट्स यहाँ पे हैं, इन्हीं पे एक बार क्लिक करेंगे। जो ही इधर क्लिक करेंगे तो वो खुद कहेगा कि भाई आपने ये वाली वीडियो अभी सेव की हुई है, ये वाली वीडियो मैंने सेव की हुई है, ये वाली है, नीचे और भी हैं, वो हमारा अपना मसला है, जो भी हैं वो सेव हैं तो नज़र नहीं आएंगे आपको। लेकिन ये है कि ये कहता है कि इसने कितने पोस्ट किए हैं, 262 पोस्ट की हुई हैं, लेकिन ये वाली वीडियो अभी जो हमने देखी थी इसको हमने इधर से सेव कर दिया है। ये वाली हमारी वीडियो है। अगर मैं चाहूँ कि इसको अनसेव करूँ तो फिर दोबारा यहीं पे आके इसको इधर कर दूँगा, ये वहाँ से चली जाएगी। अब वहाँ पे दोबारा हमें नज़र नहीं आएगी। ये देखें चलेगी, अब दोबारा हमारे पास नहीं है, लेकिन वो वहीं पे मौजूद है जहाँ पे पहले मौजूद थी। उनकी आईडी पे मौजूद है लेकिन हमारी आईडी पे मौजूद नहीं है। यहाँ से मुझे अक्सर दोस्त यही सवाल करते थे कि जो भी वीडियो हम सेव करते हैं वो चाहते हैं कि अपने मोबाइल की गैलरी में ना आए, टिकटॉक में सेव हो। तो यहाँ से आप सेव कर सकते हैं और जब चाहें देखते रहें, जितनी बार चाहें, जितनी दफ़ा चाहें देख सकते हैं। हाँ, अगर डाउनलोड करना है फिर तो सेव वीडियो करने के बाद आपके मोबाइल की गैलरी में आएगी और दोबारा आप इसको किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। बाकी हमारी जो आज की वीडियो थी इतनी सी थी। अच्छी लगे तो एक लाइक कर दें, एक प्यारा सा कमेंट कर दें। फिर मिलेंगे दोबारा एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।